हे फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो मेरा नाम उज़्मा है। मैं बहुत एक्साइटेड हूँ बिकॉज़ ये मेरा फर्स्ट व्लॉग है और मैं कितने टाइम से सोच रही थी कि मैं व्लॉगिंग करूँगी बट फाइनली आज मैं खुद से व्लॉगिंग कर रही हूँ। तो मैं सो के उठ चुकी हूँ, अभी सुबह के बज रहे हैं 9:30। तो आज मैं जा रही हूँ अपने फ्रेंड के साथ बाहर किसी काम से। तो चलिए मिलते हैं आपसे थोड़ी देर में, दिखाते हैं उसको भी कैसी है वो। बाय गाइस, मैं रेडी होकर इस लड़की के पास पहुंच चुकी थी। ये है मेरी दोस्त, इसके बारे में मैंने आप लोगों को बताया था। मेरे वजह से अब लेट हम नहीं लोग हुई है गाइस, ये अपनी कर्मों की वजह से लेट हुई है। ऐसा कुछ नहीं है। अब हाँ जहाँ हम जी, जा हाँ रहे थे वहाँ से जी, ये पीछे से बार बार रोशनी आ कॉल पे रही है, कॉल आ रही है, फोकस नहीं कॉल हो पे रहा। कॉल आ रही है। कोई बात नहीं, मिलते हैं हम आपसे वहाँ पे पहुँच के। हाँ बाय। जी, इस चूती की वजह से हम लेट हो गए। गलत मेट्रो में बैठा दिया। अब हमने मेट्रो चेंज करी, हम फिर चेंज करेंगे, बस चेंज ही करते रहेंगे। मैं सोच रही इसको ही चेंज कर दूँ गाइस। हेलो गाइस, हमें जाना था इवेंट में और हम अभी हो गए लेट। पूरी 3 मेट्रो चेंज करी है, ये चौथी है और हमें 11 बजे पहुँचना था, 12 बज गए हैं और ये यहाँ पे बैठी हुई है और मेट्रो आ गई है गाइस। देख सकते हैं आप, बने रहिए हमारे इसी ब्लॉग के साथ। बाय गाइस, हम लोग ऑफिस पहुँच चुके थे। ठीक है, इवेंट के नाम पे क्या ही बोलूँ, बस एक झूठा झांसा देते हैं कि इवेंट है। ठीक है, नॉर्मल पहुँच गए थे वहाँ पे, हमें फ़ोन अलाउड नहीं था। अब भी लंच टाइम हुआ झूठ है। बोल रही, झूठ बोल रही। फ़ोन अलाउड था, वीडियो चला बना नहीं लिया। वीडियो मतलब बनाने में थोड़ा हमें अजीब लग रहा था। वीडियो नहीं, और ब्लॉग। थोड़ी सी स्टूल के पीछे बैठ गई थी ना। भाई मतलब अब हमारा लंच हो रहा है तो हम लोग जा रहे हैं। देखो ये था हमारा, ये गेट है यहाँ का। अब हम जा रहे हैं नीचे लंच करने। देखते हैं हमें क्या मिलता है लंच में। ये ब्लैक अकेडमी है, एडमिशन ओपन। किसी को करवाना है तो आ जाओ, यहाँ पे नंबर है, नोट कर लो। लिफ्ट भी थी गाइस यहाँ पे, लेकिन हमें सीढ़ियों से आना था। मिलते हैं आपसे थोड़ी देर में कुछ खा पी कर। गाइस, अब हम लोग बाहर आए हैं घूमने के कितनी लिए। अच्छी हवा चल रही है, धूप भी कितनी प्यारी है। बहुत प्यारा मौसम हो रहा है यहाँ पे। मौसम प्यारा नहीं, बेकार लग रहा है, वो तो मैंने तारीफ कर दी है। प्रकृति से खिलवाड़ नहीं गाइस, जो मिले खुश रहो। हाँ, ये तो है। गाइस, हम लोगों ने खाना पीना कर लिया था। अब हम खा पी के ऊपर जा रहे थे। स्टेयर्स पे ये चेयर पड़ी थी जिस पे ये लड़की बैठ गई। अरे यार, जनरल वाले हैं ना जनाब, इतनी आसानी से मिलती नहीं है चेयर। यहाँ बैठ गई है, ये कह रही है कि मैं थक गई हूँ, जबकि सामने ही दुकान थी। चलो भाई, अब हम जा रहे हैं वापस से आगे भाग के। चलिए दिखाते हैं आपको ऑफिस। ये देखिए, ये हमारा ऑफिस है। ये हमारा ऑफिस है और यही वाला हमारा कैबिन था। नहीं, थर्ड है। ये हमारा कैबिन। ये सारे एसी लगे पड़े हैं यहाँ पर। विंडो है में भी, है ना। हाँ, ये देखिए, ये वॉशरूम है, किचन है। वॉशरूम है। वॉशरूम नहीं है। वॉशरूम नहीं है। चलो दिखाइए दिखाइए यार। यहाँ से देख पार्क दिख रहा है। हम जा रहे हैं अपने कैबिन में। मत कर। सॉरी। फोन दे, रख लो मुझे। हाँ, तू डाल ले। पानी। मतलब गाइस, हम वॉशरूम में आए थे तो वॉशरूम देखने, मिरर देख के हमारे दिमाग में ख्याल आया कि पिक्चर्स लेते हैं। इस लड़की को देखो, ये मिरर ही साफ कर रहा है। साफ मैं कर नहीं रही हूँ, मुझसे कराया जा रहा है, अन्याय हुआ है मेरे साथ गाइस। बहुत बड़ी झूठी है। टॉयलेट पेपर से साफ हो रहा है मिरर भी। जो है उसी से काम चलाना चाहिए।
अभी मेट से ना इसका फ़ोन गिर गया था बहुत तेज़ वाला, वो तो शुक्र है टूटा नहीं। 30 रुपये मेरे पास, 30,000 है भी नहीं मेरे पास। मेट से निकलवा ली थी गाइस, ये बड़ी हरामखोर लड़की है। गाइस बनिया जा रहे हैं कुछ खाने पीने खोजने, फिर हमें मिला है अभी टी ब्रेक। हम आए हैं अपने लिए कॉफ़ी लेने। ये देखो आप, ये हट, ये कॉफ़ी की मशीन के सामान नहीं। चाय का ऑप्शन भी तो था। वहाँ घर पे है वो ऑप्शन। नहीं, उन्होंने बोला था चाय के लिए अलग होगा और कॉफ़ी का अलग। हाँ, एक कॉफ़ी का एक चाय का। क्या होती है, क्या खोलेगी उसमें? अभी कॉफ़ी पी है नहीं क्यों भेज दी कप उठा गाइस, इसने कप गिरा है तो गाइस काम करने जाते हैं, काम बजा से। ये जहाँ गई है आज तक बेइज्जती कराती है। चल भाई ले। क्या क्या ले? चाय या कॉफ़ी? दोनों मैं दोनों ले कॉफ़ी ले। लूँगी। मैं भी चाय। ये आ गया गाइस चाय। और मैं लूँगा अपने लिए कॉफ़ी। मुझे स्नैप बना दे। कोई बात नहीं, कॉल कप में लेती है। स्नैप के चक्कर में भाई ये लड़की ज़रूरी नहीं है कीड़ा सड़क पे ही Shut हो up. या धरती पे ही हो या कहीं भी हो सकता है। गाइस हम लोग चाय पीने के लिए बैठे थे, मतलब इसने चाय ली थी और मैंने देखो ये मेरी कॉफ़ी है और ये इसकी चाय रखी हुई है, ठीक है। अभी इसने ये वाली पीनी है और ये दूसरा कप लेने पहुंच गई अपने लिए। क्योंकि वो ठंडी हो गई है। ये देखो, बस हो गया। ये हमारे ऑफिस में टी का सिटिंग एरिया है। देख सकते हैं आप। मिलते हैं आपसे टी ब्रेक के बाद। गाइस हमारा ऑफ हो चुका था, अब हम जा रहे हैं अपने घर। बहुत बिजी हो रही है ये लड़की। नहीं आगे भी कुछ मिलते हैं आपसे घर पहुंच के। गाइस हम उत्तम नगर मेट्रो स्टेशन पे पहुंच गए हैं, अब ये जा रही है अपने घर। टाइम आ गया है। गाइस मैं घर पहुंच चुकी हूँ, 10 से भी आई हूँ और आते ही मुझे गरम गरम चाय और पकौड़े खाते हैं। देखिए मिलते हैं आपसे थोड़ी देर में। गाइस मैं चेंज करके रेस्ट करके चाची के घर पे आ चुकी हूँ। जरीन मुझे बार बार फ़ोन करे जा रही थी कि आप भी घर पे आ जाओ, घर पे आ जाओ। बाद में पता चला इस लड़की ने सारे कपड़े फैला रखे। हमारे घर में भाई की शादी है, उसका भी व्लॉग हम आपको दिखाएंगे। उसका भी व्लॉग हम आपको बाद में दिखाएंगे। ये देखिए इस लड़की ने मुझे बुलाया है, ठीक है। और अभी गायब थी, ये जस्ट अभी अभी आई है। और ये इस व्लॉग की अब हम एंडिंग करने लगे हैं। ये मेरा फर्स्ट व्लॉग था, उम्मीद करती हूँ आप सबको अच्छा लगा हो। चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, इस वीडियो को कमेंट करें एंड शेयर करें। बाय।